सब्सक्राइब के बटन में प्रेस कीजिए और इस साइड में हेलो गाइस, आप देख रहे हैं टेक मास्टर मैं सिद्धार्थ। आज मैं आपके लाया हूँ आपको कुछ इस टाइप की लास्ट में अपनी वीडियो के एक एनिमेशन चैनल का कैसे डाल सकते हैं। ठीक गाइस, आपको ऐसे मेरी बात में समझ नहीं आएगा। मैं आपको डायरेक्ट वीडियो को प्ले करके दिखाता हूँ। मैंने एक अपनी वीडियो में एनिमेशन ऐसे डाल रखा है, तो मैं अपनी वीडियो को प्ले करके दिखाता हूँ। लोडिंग हो रही है, ये रही मेरी वीडियो। मैं आपको डायरेक्ट लास्ट में जाकर दिखाता हूँ आप इस टाइप का एनिमेशन अपनी वीडियो में कैसे डाल सकते हैं। तो गाइस, बफरिंग हो रही है। गाइस देख लीजिए, ये देखिए मेरा चैनल और मैंने एक वीडियो एक्स्ट्रा डाल रखी है। देख लीजिए गाइस, आप अपनी वीडियो को लास्ट में आप ऐसे ऐसे डाल सकते हैं। तो गाइस, मैं आपको दिखाता हूँ, ये फ़ोटो नहीं है। ये देखिए चैनल आ गया मेरा। देख लीजिए, इस पर टैप करूँगा तो देखिए मिनट्स दिखा रहा है, मिनट्स दिखा रहा है। गाइस, ऐसे ही आप अपने वीडियो में कैसे डाल सकते हैं। ठीक है गाइस, सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र में चले जाना है। क्रोम ब्राउज़र में ओपन करने के बाद आपको क्रोम ब्राउज़र में यूट्यूब ओपन करना है। मैं ओपन कर चुका हूँ। व्यूअर्स, मैं आपको दिखा देता हूँ। आपको इसमें कोई सी भी एक वीडियो को अपने चैनल को पहले यहाँ पर साइन अप कर लेना है। लीजिए, मैं आपको दिखाता हूँ। देख लीजिए, मेरा लोगो दिख रहा है, ये रहा। देख लीजिए, मेरा लोगो दिख रहा है। आपको यहाँ पर टैप करके साइन इन कर लेना है। मैं बैक चले जाता हूँ। मैं आपको एक अपनी वीडियो को चूज़ करने के लिए दिखा रहा हूँ। गाइस देख लीजिए, मेरी सारी वीडियोस आ चुकी हैं। आपको बताना चाहता हूँ, देख लीजिए। और सिर्फ यहाँ पर वीडियो मैनेजर में क्लिक करके अपनी वीडियो चूज़ कर लेना है। ये वीडियो सारी आ जाएगी। ठीक है गाइस, मैं दिखाना चाहता हूँ, देख लीजिए। मैं कोई सी इसमें से वीडियो चूज़ कर लेता हूँ। आपको चूज़ करके एडिट पे क्लिक करना है। आपको जूम करना है। जूम करने के बाद आपको एंड एनिमेशन के ऊपर एक ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक करना है। एंड स्क्रीन वाला, पहले उसको पेज को लोड होने दीजिएगा। गाइस देख लीजिए, मेरी वीडियो पूरी ओपन हो चुकी है। अब आपको यहाँ से आपको इसकी टाइमिंग एडजस्ट कर लेनी है। ये आपको कितनी देर में आपको ये करना है। जैसे जैसे आप करते रहेंगे वैसे वैसे आपकी स्क्रीन पे ये चलता रहेगा कि इस टाइम पे आपकी कौन सी स्क्रीन खुली रहती है। पहले आपको लास्ट में बिल्कुल जहाँ तक आपको ठीक लगे वहाँ पर आपको एडजस्ट करने के बाद यहाँ पर आपको जूम करना है। फिर आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा, ऐड एलिमेंट पे आपको क्लिक कर लेना है। और यहाँ से आप सब्सक्राइब चैनल वीडियो आप कोई भी डाल सकते हैं। मैं आपको अपना सब्सक्राइब डालना है, अपना चैनल डालना है, तो आपको सब्सक्राइब पे क्लिक करना पड़ेगा। देखिए, सब्सक्राइब पे आगे क्रिएट लिखा हुआ है, इसको क्रिएट पे क्लिक करना है। लीजिए आ चुका है। देख लीजिए, मेरा लोगो आ चुका है। अब आपको जहाँ पर भी आपको रखना है वहाँ पर देखिए एडजस्ट कर लेना है। एडजस्ट करने के बाद अब दोबारा आप वीडियो डालना चाहते हैं तो देखिए वो ऐड एलिमेंट पे क्लिक करना है। वीडियो एंड प्लेलिस्ट क्रिएट पे आपको दोबारा से क्लिक करना है और आपको यहाँ पर चूज़ कर लेना है मोर रिसेंट अपडेट्स बेस्ट फॉर व्यूअर्स। देख लीजिए, आपको ऐसे ही कर लेना है। मैं लास्ट वाला चूज़ कर लेता हूँ। आपको जैसा मन रहे, जैसी आपको रहे, मेरे को वीडियो डालनी है। देखिए, मैं डालना चाहता हूँ
देख लीजिए, मैं ये क्रॉप वाली वीडियो डालना चाहता हूँ, तो आपको उस क्रॉप पे क्लिक करना है और नीचे जाकर आपको ऑप्शन दिख जाएगा क्रिएट एलिमेंट पे। आपको क्रिएट एलिमेंट पे क्लिक कर देना है। ये थोड़ा टाइम लेगा, कोई नेट की स्पीड के ऊपर निर्भर है। देख लीजिए मेरा तुरंत हो गया। देख लीजिए गाइस, देख लीजिए वो आ चुका है। अब आपको वहाँ पर कहीं भी जाके आपको ये एडजस्ट कर लेना है जैसे आपको अच्छा लगे। ये होने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, आपको ऊपर ये ऑप्शन आ रहा होगा सेव का, सेव के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और उसको सेविंग हो जाने देना। देख लीजिए आ गया ऑल चेंजेस सेव। अब आपको कुछ नहीं करना है, अब आपकी वीडियो में लग चुका है। गाइस आपको डायरेक्ट अपना होम बटन प्रेस करना है और मैं आपको अपने यूट्यूब पे जाके उस वीडियो को दिखा देता हूँ। ये तो मेरी पहले की वीडियो थी, मैं आपको टेस्टिंग के लिए दिखा रहा था। मेरी वीडियो क्लियरिंग, ठीक है गाइस, इसको मैंने अभी भी एडिट किया है। ये लोडिंग हो रही है, मैं आपको लास्ट में डायरेक्ट ले आके दिखा देता हूँ। गाइस देख लीजिए, मैं आपको बैक करके और दिखा देता हूँ। मैंने स्टॉप कर रखी वीडियो, देखिए आ चुका है। ये फ़ोटो वोटो कुछ नहीं है, मैं को क्लिक करके दिखाता हूँ। देख लीजिए सब्सक्राइब का आ चुका है, मैं कैंसिल कर देता हूँ। ठीक है, ऐसे ही आप अपनी लास्ट में एंड स्क्रीन पर अपनी वीडियो के आप ऐसे ही अपने वीडियोस चैनल्स आप कितने भी चैनल्स का बना सकते हो। आपको गाइस मैं चैनल का बताने के लिए आपको साइन इन तो अपना कोई भी रखा, और आपको दोबारा कुछ मांगता है तो आपको कुछ नहीं करना है। आपको अगर यूआरएल मांगेगा तो अपने चैनल पे जाके आपको एक ही चैनल के लोगों पर मैंने क्लिक किया, फिर से मैंने चैनल के लोगों पर क्लिक किया। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है और शेयर पे क्लिक करके ये कॉपी लिंक पे क्लिक कर देना है। कॉपी लिंक आज मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आप बहुत से चैनल का भी डाल सकते हैं, तो इसलिए वो सबसे पहले आपका ये यूआरएल मांगेगा, तो आपको इसको कॉपी करके वहाँ पे जाकर पेस्ट करके आपको पेज पे क्लिक कर देना है। ठीक है, जिससे कि आपका ही चैनल आए। ठीक है, आज की इस बताएँ, मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा गाइस। तो गाइस मैं अगली वीडियो इस पर डालने वाला हूँ कि आप बड़े बड़े यूट्यूबर्स को देखते हैं कि वीडियो के लास्ट में जाके आप वो एक कार्ड से डालते हैं जिससे कि अपने आप वो वीडियो पे आ जाता है। गाइस मैं आपको अगली वीडियो में यही बताने वाला हूँ। ठीक है गाइस, ये अगली वीडियो 2-3 दिन में मैं अपलोड कर दूँगा।